भाई मेरे को ना अभी इस खेत में ना एक पेड़ से मेरे को एक बहुत ही अद्भुत चीज मिली है। मेरे को लगा कि ये जाली है, लेकिन ये कुछ और चीज है। दिखाता हूँ मैं आपको। ये भाई ऐसी चीज है जिसको मैं जाली समझ रहा था कि ये कोई जाली बनी है, कोई जैसे कोई तार होती है ना लोहे की, उससे बनी है। लेकिन जब मैंने इसको ध्यान से देखा तो ये जाली नहीं है। ये पता क्या है, ये कुछ कीड़ों ने बना रखा है और ये बिल्कुल लकड़ी से बना रखा है पूरा का पूरा ना ये जाल। और इसके अंदर एक कीड़ा था, वो तो बाहर निकल गया इस रास्ते से। बहुत ही सुपर चीज़ है भाई ये जो मेरे को लगी ना, ये बिल्कुल जाली की तरह ही है। वाह भाई, भगवान के करिश्मे भी बहुत ही अलग होते हैं।